लगातार खबरों के लिए बेल आइकन दबाइए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए न्यूज़ 29 इंडिया को सब्सक्राइब करें। नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ 29 इंडिया। मैं सान्या जैन आपके साथ। शादियों का सीजन शुरू होते ही अचानक से फलों के भाव में उछाल आ गया। देवउठनी एकादशी के बाद से फल महंगे हो गए हैं। महंगाई के चलते आम आदमी की परेशानी बढ़ती ही जा रही है। सब्जी के साथ साथ राशन भी महंगा हो गया है। रही कसर फलों के दामों ने पूरी कर दी है। इन दिनों फलों के भाव आसमान छू रहे हैं। फल विक्रेता की माने तो अधिक वर्षा के चलते फलों की फसल को भी काफी नुकसान हुआ है। फल मंडी में संतरा 80 से 100 रुपए प्रति किलो बिक रहा है। वहीं सेब का भी यही भाव है। मौसम्बी 100 तो अनार 120 रुपए किलो बिक रहा है। अन्य फलों के भाव भी लगभग इसी के आसपास है। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 29 इंडिया। भाई साहब, ये बताइए कि जो फल की कीमतों में बढ़ोतरी हुई है उसको लेकर कस्टमर और मरीजों के लिए क्या कहना चाहेंगे आप? फल की जो बढ़ोतरी हुई है बारिश और मौसम के कारण हो गई है। ये बारिश का जो आना है ना, उसके कारण है ना फलों का बहुत नुकसान हुआ है। तो फलों का नुकसान हुआ तो इसकी क्वांटिटी कम हो गई, इसकी मात्रा जो आवक है वो कम हो चुकी है। इसके कारण फलों की बढ़ोतरी हो गई है। तो मरीजों को इस कारण है ना, जो स्वाभाविक जो रेट है उस रेट में मरीजों को फल नहीं मिल पा रहा है। बाकी जो दूसरे कस्टमर हैं जिनको लगता है कि भाई हाँ हमको इस भाव में पुराएगा तो वो तो लेके जाते हैं। अपना नाम बता दीजिएगा। काना खटी। लगातार खबरों के लिए बने रहिए न्यूज़ 29 इंडिया के साथ। एक देश, सारे प्रदेश।